ये है आरके रॉयल की तरफ से आने वाला फुल्ली वायरलेस मैकेनिकल कीबोर्ड और इस कीबोर्ड में आपको फुल आरजीबी बैकलाइट मिलती है जिसको आप फुल्ली कस्टमाइज कर सकते हो। और इस कीबोर्ड में आपको दो यूएसबी टाइप सी पोर्ट मिलती है। एक टाइप सी से आप इस कीबोर्ड को चार्ज कर सकते हो और साथ में इसको अपने लैपटॉप या पीसी से डायरेक्ट वायर के थ्रू कनेक्ट कर सकते हो। और दूसरे टाइप सी से आप इसमें कोई भी एक्सेसरीज कनेक्ट कर सकते हो। और इस कीबोर्ड के साथ में आपको 2 मीटर की टाइप सी टू टाइप सी केबल फ्री में मिलती है इन दी बॉक्स। और इस कीबोर्ड का मेन फीचर्स है ये फिजिकल डायल नॉब। इस डायल नॉब को घुमा के आप इसको ऑन भी कर सकते हो और साथ में इस कीबोर्ड को एक साथ 4 डिवाइसेस में कनेक्ट कर सकते हो, एक इस डोंगल से और बाकी 3 ब्लूटूथ से। इसके साथ आपको 4 एक्स्ट्रा की भी मिल जाती है, तो अगर फ्यूचर में आपका कीबोर्ड में कोई भी की खराब हो जाता है तो आप उसको अपने आप रिप्लेस भी कर सकते हो। तो अगर आपको भी ये कीबोर्ड बाय करना है तो इसका लिंक मेरे बायो में मिल जाएगा या फिर ब्रॉडकास्ट चैनल चेक कर लेना।